हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। और दोस्तों, आज हम करेंगे इस वीडियो में नई क्रेटा का छोटा मोटा रिव्यू और साथ में आपको बताएंगे कि यदि आपको एक नई क्रेटा लेनी है तो आपको कितनी ऑन रोड प्राइस देनी पड़ेगी। इसके लिए नई क्रेटा डीजल वर्जन आपको क्या एवरेज देती है, इसकी पेड सर्विस का चार्ज क्या होता है और क्या इसका एवरेज है। तो यदि आप एक नई क्रेटा लेना चाहते हैं या इसका ओवरव्यू रिव्यू जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। और वीडियो यदि आपको पसंद आता है तो वीडियो ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर कीजिए और कमेंट्स में बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है हमारे मित्र विक्रम जी। तो सर कैसे हैं आप लोग? तो विक्रम जी, आप बताएंगे हमारे व्यूवर्स को कि आपने ये नई क्रेटा कितने दिन पहले ली और क्या डाउन पेमेंट दिया, इसका क्या ऑन रोड इसकी प्राइस अपने पड़ी है और जो भी डिटेल है वो थोड़ा सा बताएंगे। ये उन्होंने 19 तारीख को गाड़ी ली है, 19 को 19/11/2018 और डाउन पेमेंट 4,65,000 रुपए दिया है। 4,65,000 रुपए का डाउन पेमेंट दे दिया आपने। 7 लाख रुपए का लोन करवाया गवर्नमेंट बैंक से। कौन से बैंक से? बैंक ऑफ इंडिया से। बैंक ऑफ इंडिया का आपका फाइनेंस हुआ है जी। 14,700 रुपए किस्त है। कितने साल की हो गई? 60 महीने की। 60 महीने 5 साल की हो गई है। 5 साल की किस्त जी। और ये इंश्योरेंस सब इसी में आ गया। ऑन रोड प्राइस गाड़ी की 11,65,000। 11,65,000 रुपए की आपकी फाइनल बिल्कुल ऑन रोड प्राइस पड़ी है। जीरो डेप्थ इंश्योरेंस के साथ। जीरो डेप्थ इंश्योरेंस में। तो विक्रम जी, कौन सा मॉडल है? ये E+ मॉडल है। मतलब टॉप से कौन सा है? टॉप से सेकंड मॉडल है। टॉप से सेकंड मॉडल है। और मैं लोगों को राय भी देना चाहूंगा कि टॉप से सेकंड मॉडल ही खरीदें जी। दोनों में रेटों का अंतर लगभग 2,35,000 रुपए का अंतर है। अच्छा, यदि टॉप में जाते हैं तो 2,35,000 रुपए ज्यादा देने पड़ते हैं। हाँ, और कुछ ज्यादा अंतर नहीं है। वो चीज बाहर से एसेसरीज आप लगा के इस चीज को फर्क को मिटा सकते हैं। मतलब वो सस्ता पड़ेगा। बिल्कुल 80,000 रुपए के आसपास एसेसरीज लगेंगे, वो बाहर से सारा टॉप मॉडल बन जाएगा। तो इसमें स्टीयरिंग कंट्रोल आ जाएगा, आपके सीट कवर वगैरह, बेस कवर आ जाएंगे, अलॉय व्हील आ जाएंगे, क्रोम आ जाएंगे, अच्छा वाला आपका वीडियो प्लेयर आ जाएगा, सब चीज आ जाएगी। तो ये इसमें अभी जो मॉडल है इसके अंदर ये प्लेयर नहीं आया था। प्लेयर नहीं था इसमें। ये टॉप मॉडल में है। टॉप मॉडल में। ओके ओके। तो ये एसेसरीज आपने बाहर लगवाई है जो भी। इसका एवरेज भी बहुत अच्छा है। क्या एवरेज दे रही है? लगभग 18 का एवरेज देगी सिटी के अंदर और हाईवे जो तो अभी सर्विस नहीं हुई है। सर्विस पे बाद में और बढ़ जाता है। बिल्कुल, सर्विस के बाद में लगभग ऑन हाईवे 22 का एवरेज कंपनी बताती है, जो लगभग 20 के आसपास है। तो विक्रम जी, आप ये बताइए कि और भी गाड़ियां बहुत सारी थी, जैसे आपके मतलब मिनी एसयू में इको स्पोर्ट भी थी और अपना एस क्रॉस भी थी और हुंडई में ये आपने क्रेटा ली है और मारुति की ब्रेजा। तो इनमें आपने ये क्रेटा ही क्यों ली? क्रेटा रेट में फर्क है या वैसे? रेट का तो अच्छी खासी रेट इसकी बढ़ी हुई है। आज ब्रीजा का इस रेट में टॉप मॉडल आ जाता है जी। अपन जो आज 12.5 लाख रुपए टोटल कॉस्ट माने इसकी, तो उसमें टॉप मॉडल आ जाता है। लेकिन आज ब्रांड के अंदर आप जाना जाओगे, क्वालिटी के अंदर जाना जाओगे तो हुंडई बहुत अच्छा ब्रांड है, बहुत अच्छी मारुति से बहुत अच्छा। आज इसका एक सेगमेंट अलग ही हो जाता है। इको स्पोर्ट का एवरेज कम है। मारुति के और हुंडई के अंदर ब्रांड का अंतर है, क्वालिटी में अंतर है, इसके पार्ट्स में अंतर है, इसकी बॉडी बहुत अच्छी है। तो मारुति की सर्विस, पेड सर्विस सस्ती है या इसकी सस्ती है? दोनों की लगभग बराबर है। तो क्या पेड सर्विस चार्ज है इसका? पेड सर्विस का फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तो कंपनी फ्री देती है ऑलमोस्ट, और फोर्थ सर्विस का 7,000 मतलब 7,000 में 7,000 पेड सर्विस हो जाती है। तो विक्रम जी, आपने कितने दिन हो गए? अपने 10-15 दिन हो गए? 15 दिन हो गए। क्या एक्सपीरियंस रहा आपका इसको चलाने का? बहुत बेस्ट एक्सपीरियंस। कितनी हाई स्पीड में चलाई है आपने इसको अब तक? इसको मैंने अभी 100 तक चलाई है। फर्स्ट सर्विस हुई नहीं है। सर्विस के बाद में कुछ एवरेज भी प्लस हो जाएगा। और लॉन्ग ड्राइव के लिए, रेगुलर रखने के लिए ऊंची गाड़ी है। 1.90 mm इसका रोड क्लियरेंस है जी। बहुत बेटर गाड़ी। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको इस कार का इंटीरियर दिखाता हूँ एक बार। और ये इसका पूरा डैशबोर्ड देख सकते हैं आप। और ये इन्होंने एसेसरीज 11 इंच का वीडियो प्लेयर लगवाया है। तो विक्रम जी, कितने रुपए का पड़ा है अपने? 22,500 का। 22,500 रुपए का। ये कौन सी कंपनी का है? फॉक्स का। फॉक्स 22,500 रुपए का ये है। 6,000 रुपए का इन्होंने स्टीयरिंग कंट्रोल ये लगवाया है पूरा। ये इसका एसी वाले और जो फंक्शन है वो है। और यहाँ पे आप इसके साथ में कचरा डालने के लिए मतलब एक तरीके से मिनी डस्टबिन है ये। और ये इसको आप ऐसे खोल के यहाँ पे कुछ भी सामान रख सकते हैं। और ये पीछे का जो रियर एसी है वो है। तो गुप्ता जी, इसमें कितने एयरबैग है अपने? 2 एयरबैग है इसमें। मतलब सामने वाले के लिए। ये इसके सामने के जो भी फंक्शन आते हैं वो सारे हैं। 10-11 दिन में इन्होंने 645 किलोमीटर चला लिए और काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा है इनका। और ये विंडो को ओपन और क्लोज करने वाले हैं। ये आपका जो मिरर है उसको सेट करने का है अंदर से। और फ्रेंड्स, ये इसके अंदर का स्पेस पीछे वाली सीट से
तो फ्रेंड्स ये है डिग्गी, जो काफ़ी स्पेस है इसमें। और ये इसकी स्टेपनी, बहुत बढ़िया स्पेस दिया है इन्होंने। तो फ्रेंड्स एसेसरीज के अंदर आपने जैसे वीडियो प्लेयर देखा, उसके बाद में इन्होंने ये लगवाए सीट कवर पूरे, ये देख सकते हैं आप। और ये नीचे 3D वाली मैटिंग लगवाई है। और ये क्रेटा का लोगो चारों दरवाजों में है, मतलब ये क्रोम है। ये इसका डोर वाइजर, ये भी एसेसरीज में है। रूफ वेल, ये रूफ वेल, ये जो ब्लैक आता है इसके अंदर, ये इन्होंने पूरा लगवाया है। और ये पूरी टोटल एसेसरीज इनके कितने की पड़ी विक्रम जी अपने? बिना अलॉय व्हील के 52,000 के अलॉय व्हील सीट अभी तक 52,000 रुपये की आपने लगा दी है पूरी। 80,000 रुपये लगेंगे टोटल। अच्छा, अलॉय व्हील लगाते हैं तब 80,000 रुपये, अदरवाइज अभी फिलहाल 52,000 रुपये की आपकी एसेसरीज लगी है। और इसमें अलॉय व्हील अभी लगाना बाकी है।